हाय दोस्तों, आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ आप अपने नेम की रिंगटोन किस तरह से बना सकते हो। आपके जब भी किसी का कॉल आएगा तो आपके खुद के नेम की रिंगटोन बजेगी और आपके दोस्त देख के चौंक जाएंगे। अगर दोस्तों आपको भी अपने नेम की रिंगटोन बनाना है तो इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर लास्ट तक देखना होगा। दोस्तों मेरा नाम महेंद्र, आप देख रहे हो टेक्निकल महेंद्र इन हिंदी यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यहाँ पे क्लिक करके मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों यहाँ पे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा है, इस पे क्लिक करके काला कर दीजिए और पास में बेल आइकन पे आप क्लिक कर लीजिए, क्योंकि मैं जैसे भी कोई वीडियो अपडेट करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन द्वारा प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों अपने नेम की रिंगटोन बनाने के लिए आपको कोई से ब्राउजर ओपन कर लेना। ब्राउजर में आपको टाइप करना prokerala.com लिख के आपको टाइप कर देना। दोस्तों मैंने टाइप कर दिया है। टाइप होने के बाद दोस्तों ये वेबसाइट ओपन हो चुकी है। ओपन होने के बाद दोस्तों आपको थ्री लाइन पे आपको क्लिक कर लेना। दोस्तों मैंने क्लिक कर लिया है। क्लिक होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको बहुत सारे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे। दोस्तों आपको रिंगटोन पे क्लिक कर लेना। दोस्तों मैंने रिंगटोन पे क्लिक कर लिया है। क्लिक होने के दोस्तों ये ओपन और आप देख लीजिए, आपको थोड़ा वेट करना होगा। ये दोस्तों ओपन भी हो चुका है। यहाँ पे आपको नीचे आना है। यहाँ पे आपको बहुत सारे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे। दोस्तों आपको किसी को भी आपको क्लिक नहीं करना है। दोस्तों आपको नीचे आना और यहाँ पे लिखा हो नेम रिंगटोन्स, इस पे आपको क्लिक कर लेना। दोस्तों मैंने क्लिक कर लिया है। ये दोस्तों ओपन और आप देख लीजिए और दोस्तों ओपन भी यहाँ पे हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे लिखा करेक्ट यूर नेम रिंगटोन, इस पे आपको क्लिक कर लेना। दोस्तों मैंने क्लिक कर लिया है। ये दोस्तों ओपन भी हो चुका है। यहाँ पे लिखा स्टेप 1 एंट्री योर नेम। दोस्तों यहाँ पे आपको जिस नेम से आपको रिंगटोन बनाना है यहाँ पे आप टाइप कर दीजिए। दोस्तों मैंने टाइप कर दिया, मेरा नाम यहाँ पे टाइप कर दिया है। दोस्तों यहाँ पे आप सेकंड स्टेप देख लीजिए, किस कैटेगरी में आपको रिंगटोन चाहिए उस पे आप क्लिक कर लीजिए। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे। दोस्तों मैं प्लीज पिकअप द कॉल पे मैं क्लिक कर लेता हूं। मैंने क्लिक कर लिया है और दोस्तों आपको स्टेप 3 पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों मैंने क्लिक कर लिया है। दोस्तों यहाँ पे आपको कौन सा ऑप्शन रखना है आप रख सकते हो। यहाँ पे आईफोन रिंगटोन रख सकते हो, आप अलार्म रख सकते हो। दोस्तों मैं फोन बेल पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। मैंने क्लिक कर लिया, आप अपने हिसाब से आप रख सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे लिखा मेक रिंगटोन पे आपको क्लिक कर लेना। दोस्तों मैंने क्लिक कर लिया है। ये दोस्तों जनरेटिंग चल रहा है, आप देख लीजिए। दोस्तों ये बनके कंप्लीट हो चुकी है। अब दोस्तों मैं आपको प्ले करके आपको दिखा भी देता हूँ। दोस्तों मैंने प्ले पे क्लिक कर लिया है। ये दोस्तों लोडिंग चल रहा है, यहाँ पे देख लीजिए। Mahindra, please pick up the call. Mahindra, please pick up the call. ऐसे दोस्तों आपके नेम की रिंगटोन बनेगी, आपके दोस्त देख के चौंक जाएंगे। दोस्तों ऐसे आप डाउनलोड पे क्लिक करके इसे आप डाउनलोड भी कर सकते हो, अपने गैलरी में डाउनलोड हो जाएगी और अपने मोबाइल में आप सेटअप कर लीजिए, है ना दोस्तों। कमाल की ट्रिक। ऐसे दोस्तों आप बहुत ही आसानी से अपने नेम की रिंगटोन बना के अपने दोस्तों को आप चौंका सकते हो। आशा करता हूँ दोस्तों मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर दोस्तों आपको इसी प्रकार के वीडियो देखना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।